मोमबत्ती का ये जादू देख लिया तो इससे आपके बच्चों का लाखों का फायदा हो जाएगा। इसके लिए आप 2 मोमबत्तियों को पैन में डालकर पिघला लो। अब मोमबत्ती के धागे को निकालकर अलग कर लीजिए। उसके बाद आप पिघली हुई मोमबत्ती के लिक्विड को किसी ग्लास में अलग कर ले। अब इसमें आधा चम्मच विक्स निकालकर इसमें डाल दीजिए और ऊपर से धागे को कुछ इस तरह से इस लिक्विड में डाल दो। अब इसे 4 से 5 घंटे के लिए फ्रिज में रख के जमा लो। जब ये जम जाए तो एक्स्ट्रा धागे को काट लीजिए। अब इसे जलाकर बच्चे के रूम में रख दो। इससे आपके बच्चों को कितना भी पुराना सर्दी जुकाम हो, एक रात में गायब हो जाएगा। बच्चा कितना भी बीमार हो, ये विक्स कैंडल आपके बच्चों को एकदम स्वस्थ कर देगी। तो इस वीडियो को अभी हर माँ के साथ शेयर करो।